کے پازیٹو پہ رپورٹ دے رہے ہیں، 400 کلومیٹر کی آپ نے لیز لے رکھی ہے، 18 سال وہ لیز اپنے پاس دبا کے رکھی ہے، کسی اور کو وہاں پہ آنے نہیں دیا۔ السلام علیکم ناظرین، خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو پروگرام ہم سب میں، میں ہوں معروف فہد قریشی۔ ناظرین، چاغی صرف ایٹمی دھماکوں کی کامیابی کے لیے ہی نہیں بلکہ ریکوٹک کے ذخائر کے لیے بھی خاصا مشہور ہے۔ تیسری دنیا کے ممالک کہنے کو تو معدنیات سے مالا مال ہیں، لیکن دوسری طرف ان کے لیے زمین سے یہی معدنیات نکالنا اتنا ہی مشکل ہے جیسے کہ دودھ کی نہریں نکالنا۔ ایسا ہی کچھ ہوا ریکوٹک کے معاملے میں۔ اتنی اہمیت کے حامل اس علاقے پر نہ تو کوئی توجہ دی گئی اور نہ ہی یہاں موجود ذخائر سے مستفید ہونے کے لیے کوئی کام کیا گیا، اور اس میں اگر کسی کو نقصان پہنچا تو وہ تھی پاکستان کی معیشت۔ تجربہ کار افراد نہ ہونے کے باعث بین الاقوامی کمپنیوں کو ٹھیکے دینے کے علاوہ پاکستان کے پاس کوئی آپشن موجود نہیں تھا کہ ہم ان جو منرلز ہیں، یہ جو گولڈ ہے یہاں پر، اس کے ساتھ ساتھ جو تانبے کے ذخائر ہیں اور دنیا کی پانچویں بڑے ذخائر ہیں، یہ ہم ان کو ایکسٹریکٹ کر سکیں، ہم یہ نہیں کر سکتے، لہٰذا ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں تھا کہ ہم اس کو آؤٹ سورس کر دیں۔ تو ایسے ریکوٹک کی پہلی مائننگ لیز جو ہے وہ 1993 میں بین الاقوامی کمپنی بی ایچ پی کو دی گئی، جس نے کچھ عرصے بعد یہ ایک اور کمپنی ٹی سی سی کو فروخت کر دی، جو کہ فرنٹ مین کے طور پر کام کر رہی تھی، اور یہ دنیا کی سب سے بڑی سونا نکالنے والی کمپنی ہے جس کے فرنٹ مین کے طور پر یہ کام کر رہی تھی۔ یہ ایک طرح سے جو ہے معاہدے کے خلاف ورزی تھی جو کہ پاکستان کو لگا، اور بعد ازاں جب ٹی تھی این کارپوریشن کو مائننگ کے حقوق دینے سے پاکستان نے انکار کیا تو وہ کمپنی پاکستان کے خلاف ورلڈ بینک انٹرنیشنل سینٹر فور سیٹلمنٹ آف انویسٹمنٹ ڈسپیوٹس، یعنی کہ عالمی مصالحتی عدالت میں پہنچ گئی۔ صرف یہی نہیں بلکہ حکومت بلوچستان کے خلاف بھی انٹرنیشنل چیمبر آف کامرس میں کیس فائل کیا گیا، اور پھر یہ بات سامنے آئی کہ پاکستان کیس ہار گیا ہے۔ جی ناظرین، ریکوٹک سے متعلق انتہائی اہم کیس عالمی مصالحتی عدالت میں پاکستان ہار گیا ہے، اور اب اس پر موجودہ اٹارنی جنرل آف پاکستان اشتر اوصاف صاحب کا موقف سامنے آیا ہے کہ پاکستان نے جو شواہد پیش کیے اور جو ڈیل ٹی سی سی کے ساتھ ہوئی وہ ضابطے کے تحت نہیں تھی، اس لیے کمپنی کسی نقصان کا دعویٰ نہیں کر سکتی۔ لیکن ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ عدالت نے جو اپنا 20 مارچ کو فیصلہ جاری کیا ہے، جو اپنا آرڈر دیا ہے، اس میں اس مصالحتی عدالت نے انٹرنیشنل یہ جو کورٹ ہے اس نے یہ کہہ دیا ہے کہ پاکستان ٹی سی سی کی جانب سے مانگے گئے $400 ملین کا فائن، ناظرین $400 ملین کا یہ جو فائن ہے، اس کی جو ادائیگی ہے وہ پاکستان کو کرنی پڑے گی، پاکستان سے دستبردار نہیں ہو سکتا، وہ ہر صورت پاکستان کو ادا کرنے پڑیں گے، یہ ہر جانا پاکستان کو دینا پڑے گا۔ تو ہم یہ کیس بیسکلی ہار چکے ہیں۔ کیس ہارنے کے بعد یہ خبریں بھی گردش میں ہیں کہ حکومت بلوچستان نے $350 ملین کے عوض ٹی سی سی کو آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ پر راضی کر لیا ہے۔ لیکن ناظرین، اس کو بھی بیسکلی تو کیس ہارنا اور اس کے بعد یہ نقصان تو پاکستان ہی کو برداشت کرنا ہے۔ کیس کو ہار جانے کے بعد ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ عالمی عدالت میں پاکستان اس سے بھی بڑا ایک اور کیس ہارنے کی تیاری میں ہے، جو کہ کار کے رینٹل پاور پلانٹ کا کیس ہے، اور خبروں کے مطابق عنقریب پاکستان یہ کیس بھی ہارنے والا ہے، جس پر ترکی کی فرم کار کے $2.1 بلین کے نقصان کا دعویٰ کرتی ہے۔ 2012 میں چیف جسٹس افتخار چودھری کی جانب سے رینٹل پاور پروجیکٹس کو بند کرنے کا جو فیصلہ کیا گیا، اس کے بعد حکومت اور بین الاقوامی سرمایہ کاروں کے مابین ایک جنگ کی سی کیفیت شروع ہو گئی، اور بعد ازاں یہ معاملہ جب عالمی عدالت میں اٹھایا گیا تو وہاں بھاری فیسیں دینے کے باوجود ہم آپ کو اپنے مصدقہ ذرائع سے یہ خبریں دے رہے ہیں، اور یہ بہت بڑی خبر ہم آپ کو دے رہے ہیں کہ ہیوی فیس ہم نے دی وہاں پر جو لوگ ہمارا کیس لڑ رہے تھے، لیکن اس کے باوجود دیکھنے میں آیا کہ ان لوگوں کی کوئی تیاری نہیں تھی، جو بیانات تھے، جو ڈیفنس پریزنٹ کیا گیا پاکستان کی جانب سے، وہ انتہائی ویک ڈیفنس تھا، اور ایک ہی سوال بار بار پاکستانی جو ڈیفنس جو پریزنٹ کر رہے تھے ان سے یہ پوچھا جا رہا تھا کہ اگر آپ اپنے ملک میں پاور پلانٹس پر آپ نے تو پابندی لگا دی تھی، وہاں تو آپ اس کو اپوز کر رہے تھے، یہاں آپ ان کا دفاع کیسے کر رہے ہیں؟ اب میں کچھ زمینی حقائق آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں ناظرین۔ بین الاقوامی کمپنی ٹی سی سی کے مطابق بلوچستان کا یہ شمال مغربی علاقہ اپنے دامن میں صرف 3.3 بلین کی مالیت کے سونے اور تانبے کے ذخائر سمیٹے ہوئے ہیں، جبکہ ریکوٹک میں موجودہ تانبے کے اصل ذخائر جو ہیں وہ 54 بلین پاؤنڈز بنتے ہیں، جبکہ سونے کے ذخائر تقریباً 41 بلین آؤنس ہیں، جو کہ اس کمپنی نے اپنی ویب سائٹ پر جو ذخائر انہوں نے بتائے ہیں اس سے کئی گنا زیادہ ہیں۔
2012 में साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के रिको जेक पर सो मोटो नोटिस के बाद इन्हीं के साहबजादे डॉक्टर अरसलान इफ्तिखार को बलोचिस्तान इन्वेस्टमेंट बोर्ड का वाइस चेयरमैन लगा दिया जाता है और फॉरन इन्वेस्टर्स मुल्की प्रोजेक्ट्स के लिए लाना उनकी जिम्मेदारियों का एक जुज था। एक जज के बेटे पेशे के एतबार से डॉक्टर जिनका हकीकी मानों में इस प्रोजेक्ट से कोई ताल्लुक ही नहीं था तो इनको इस कदर अहमियत के हामिल प्रोजेक्ट का निगरान कैसे लगा दिया गया। हमारे यहाँ मामलात को आखिर किस सतह पर डील किया जाता है। इस कदर अहम मुआहिदा मोइन कुरैशी की नामुंतखब और निगरान हुकूमत के दौर में क्यों तय पाया और अगर मुआहिदा तय होना भी था तो इससे पहले वहाँ मौजूद जखायर और उनकी मालियत की खुद मुख्तार छानबीन क्यों नहीं की गई। इस शोबे से मुंसलिक अफराद से क्यों फ़ायदा नहीं उठाया जाता, इनकी आरा क्यों नहीं ली जाती। शुरू से ही इस मुआहिदे में हमें बहुत से नाकाम मुज़ाकरात दिखाई दिए। हम धोखे का शोर तो फौरन मचाते हैं लेकिन असल मुआहिदे में गलती किसने की ये कौन बताएगा और धोखे की जद में आने से पहले हम अपने किले को मजबूत क्यों नहीं कर पाते। इसी इशू के हवाले से आज हम जरा बात करेंगे अपने पैनलिस्ट से। मैं आपका तारुफ कराती चलूँ जो इस्लामाबाद स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर मसरूर शाह साहब सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब आपकी आमद का। हारिस खलीक साहब सीनियर एनालिस्ट कॉलमिस्ट भी मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी आमद का भी। डॉक्टर समर मुबारक मंद साहब फॉर्मर चेयरमैन ऑफ पाकिस्तान नेशनल इंजीनियरिंग एंड साइंटिफिक कमीशन कुछ ही देर में मुझे टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन करेंगे और इसके साथ साथ ये चेयरमैन भी रह चुके हैं बलोचिस्तान कॉपर गोल्ड प्रोजेक्ट के। जब मुझे ज्वाइन करेंगे तो मैं आपको उनसे भी बात कराऊंगी लेकिन अभी जो मेरे पास पैनलिस्ट मौजूद हैं से मैं आपकी बात करवाती हूं। जी मसरूर शाह साहब क्विकली आपकी जानिब आएंगे। मसरूर साहब ये पाकिस्तान एक के बाद एक केसेस आलमी मसालती अदालतों में हारे क्यों जा रहा है, हमारी कमजोरी क्या है, क्या हमारे पास इंटरनेशनल लॉ एक्सपर्ट्स नहीं हैं। मुआहिदे के आगाज से ही हम देखते हैं कि बहुत सारी डिस्क्रिपेंसीज होती हैं, लकूनाज होते हैं लेकिन जब केस अदालत में जाता है तब भी हम अपना केस सही तरीके से प्रेजेंट नहीं कर पाते हैं, क्यों? देखिए इसमें एक तो इसकी वजह जो सियासी तौर पर ये फैसले लिए जाते हैं वो क्योंकि वो विम्स और कैप्रेसिस के ऊपर गवर्नमेंट डिसाइड करती है। अब बाहर जो बर्डन ऑफ प्रूफ है वो बड़ा सख्त है करप्शन का, हम तो यहाँ बड़े आराम से फ्रीली एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगा देते हैं और उससे अवाम को कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता लेकिन उधर करप्शन एक बहुत सीरियस मर्डर से भी ज़्यादा एक सीरियस ऑफेंस है करप्शन। अगर किसी पे हम कह देते हैं कि ये मेल प्रैक्टिसेस किए हैं या इन्होंने करप्शन किए है वो भी वहाँ पे जो क्राइटेरिया एक्सिट की आपने बात की इंटरनेशनल सेंटर फॉर सेटलमेंट ऑफ इन्वेस्टमेंट डिस्प्यूट्स वहाँ पे डिमॉन्स्ट्रेबल करप्शन आपने शो करनी है कि अच्छा। जो ऐसी करप्शन जो आप शो कर सकें वो पाकिस्तान फेल हो गया बताने में, एक बात। दूसरी बात यह है कि जो हमारी टीम जाती है हमारे पास इंटरनेशनल लॉ के बहुत एक्सपर्ट्स हैं बट आप ये देखिए आपको पता है कि वहाँ पर टीम कौन सी इन्होंने बनाई थी जो भेजी थी, इन्होंने एक एंगेज की शेरी बूथ क्यूसी जो कि टोनी ब्लेयर साहब की वाइफ हैं, शी इज अ वेरी गुड लॉयर बट वो एम्प्लॉयमेंट लॉयर हैं जिस तरह हमारे यहाँ एफएसटी के केसेस जो करते हैं उनको इन्होंने इस किस्म का मामला सौंप दिया। बड़ा नाम देखे कि जस्ट बिकॉज़ आई डोंट नो उसमें क्या एग्जैक्टली तो उन्होंने उसको दे दिया और पाकिस्तान से जो साहब गए वो लाहौर के एक वकील है उनका नाम मैं लेना मुनासिब नहीं समझता बट वेरी अननोन लॉयर, उन्होंने पाकिस्तान में भी कभी इस शोबे में कोल एनर्जी इंटरनेशनल डिस्प्यूट इन्वेस्टमेंट्स का कभी उन्होंने I doubt के कोई केस किया हो अच्छा। और आपने उनको इंटरनेशनल क्योंकि सिर्फ जाती लॉ मिनिस्ट्री तो से कुर्बत की वजह से जानबूझ कर ऐसे टीम के केस हम हारें, ये कोई हमारी नहीं। दो बातें होती हैं, एक होती है कि अगर कौमी दौलत को बेदरीग इस्तेमाल करें उसमें इस पर भी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि अगर लॉ मिनिस्ट्री ने लोगों को अपॉइंट किया है तो किन बेसिस के ऊपर, क्या कोई क्राइटेरिया था और कितनी फीसें दी गई। अब वो हमारे जो प्राइम मिनिस्टर साहब और दीगर हमारे जो अपने अहदेदारान है वो तो जो अटॉर्नी जनरल और इनकी खुद ही खदमात नहीं लेते हैं, वो तो अपने लिए भी प्राइवेट लॉयर्स जो है वो हायर करते हैं लेकिन जिनको हायर किया जा रहा है अगर वो अपने लिए कर रहे हैं अपने लिए वो बेशक किसी को भी ले लें बट यहाँ पे कौमी दौलत एट स्टेक है तो यहाँ पे दे हैव टू गो फॉर द बेस्ट पर्सन कि जो इस चीज पर एक्सपीरियंस रखता हो इस्तेआत रखता हो। स्टार्ट आपकी इन्वेस्टिगेशन तो यहाँ से शुरू होनी चाहिए, जानबूझ कर किया गया। देखिए इसमें जानबूझकर केस को हराने की भी नियत हो सकती है और शॉर्ट टर्म पेटी कुछ मिलियन रुपीस के लिए कुछ मिलियन डॉलर्स के लिए भी हो सकता है कि कौमी दौलत को दाव पे लगा। अच्छा ये तो एक रीजन हमारे सामने आया लेकिन मसरूर साहब ने जब बात का आगाज किया हारिस खलीक साहब तो उन्होंने कहा था कि ज्यादा मसला सियासी है, यहाँ पे भी हम अमल दखल देख रहे हैं, जुडिशियल एक्टिविज्म भी नजर आ रही है हमें, पॉलिटिशियंस के बीच में हमें जो है वो कुछ हद तक नजर आ रहा है कि घपले उनकी जानिब से भी हुए लेकिन फिर भी आप किसको कसूरवार या जिम्मेदार समझते हैं? मारू की जरा थोड़ा सा पेचीदा मसला है इसके, देखिए तीन पहलू हैं, एक तकनीकी पहलू है, एक कानूनी है और एक सियासी है। इस तरह की किसी भी जब आप कोई बड़ा प्रोजेक्ट करते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर का हो या माइनिंग मेटलर्जी का हो या प्रोडक्शन का बड़ा प्रोजेक्ट हो उसमें ऐसा ही होता है। तकनीकी तौर पर हम पस्त और पसमानदा लोग हैं, हमें इस बात से बिल्कुल जब तक हम ये तस्लीम नहीं करेंगे
ये इंडिविजुअल जो हमें मिसालें देते हैं ना कि 15 साल का एक बच्चा जो है उसने को माइक्रोसॉफ्ट में बड़ा तीर चला दिया, वो बच्चे के लिए तो बहुत आम है, कौम को, कौम की जो मजमूई पसमानदगी है उस पर उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो जब तक हम ये तस्लीम नहीं करेंगे हम आगे नहीं बढ़ेंगे। तो मैं चूंकि एक तकनीकी शोबे से इब्तदाई तौर पर वाबस्ता रहा हूं, तो मैं आपसे ये बहुत बात अफसोस के साथ आपको बताता हूँ कि चूँकि कोई बेसिक रिसर्च हमारे यहाँ नहीं है, कोई बुनियादी तौर पे हम तो डी इंडस्ट्रियलाइज हुए हैं, यानी इंडस्ट्रियलाइजेशन के जिस सफ़र पे हमें अयूब खान साहब और भुट्टो साहब के ज़माने में डाल दिया गया था ज़िया साहब, और उसके बाद तो एक कंप्लीट एक डिसइन्वेस्टमेंट हुई है इंडस्ट्री से। तो जाहिर है कि हम टेक्निकली डिपेंडेंट हैं, तकनीकी एतबार से हम बाहर की कंपनियों बाहर के इदारों पर मजबूरी है, इन्हिसार हमारा मुकम्मल उन पर है। हमारे मैं फिर इस बात को क्वालिफाई करूंगा कि अफराद ऐसे ज़रूर हैं मगर मिनहसुल कौम इंस्टीट्यूशंस और हमारे पास ऐसे नहीं है। ठीक है, सवाल जहाँ तक कानूनी है तो बिल्कुल हमें नज़र आता है कि एक अनापरस्त और नियतों में फतूर रखने वाला जो आला अदलिया या आला तरीन अदलिया से ताल्लुक़ रखने वाले जो जजेस होंगे, जैसा कि इस केस में थे, तो आपको उसके यही नतायज सामने आएंगे। और ये तो बड़ी सितम ज़रीफ़ी है कि एक साहब जिनकी एक कौम के बड़े हिस्से ने, तकरीबन पूरी कौम ने हिमायत की क्योंकि वो एक मिलिट्री डिक्टेटर के ख़िलाफ़ नबर्द आज़मा थे, जब बाद में पता चला कि वो ख़ुद किस कदर इस मुल्क के लिए एक यानी एक हमारी बदनसीबी साबित हुए, उन्हीं के साहबजादे थे अरसलान। वैसे बहुत जल्दी हटा दिया था नेशनल पार्टी की गवर्नमेंट ने, डॉक्टर मालिक उस वक्त चीफ मिनिस्टर थे, लेकिन बहरहाल उनका अपॉइंट किया जाना बड़ी दिलचस्प बात है। उनके और भी केसेस हैं, वो तो अपनी जगह, तो कानूनी तौर पर, कानूनी तौर नहीं, अदालत का काम नहीं है। पाकिस्तान में मसला ये है कि फौज के बारे में तो सुबह शाम हम ये बात करते रहते हैं, लेकिन अदालत के बहुत से काम नहीं है। बाहर की कंपनी को ये देखे पाकिस्तान ने बलूचिस्तान का सौदा कर दिया, वो बाहर। अच्छा, फिर वहां पर एक और गुजारिश, सुओमोटो, ये कानूनदान है, मेरा फोटे नहीं है। सुओमोटो आखिरी शक्ल होती है, सुओमोटो पहला हथियार नहीं होता, यानी पहला हमारे यहाँ निचली दर्जे की अदालतों में तो केस 20-20 साल चल रहे हैं, और जो हाई प्रोफाइल केसेस हैं जिसमें मीडिया में खबर बनती है उस पे आप सुओमोटो ले रहे हैं। अच्छा, खैर, एनीवे, आई डोंट वांट, मज़बूरी में उस तरफ नहीं जाता क्योंकि बहुत बात जो है ना मेरे लहजे में तलखी बढ़ती जाती है। लेकिन जो तीसरा सवाल है ना सियासी, वो बिल्कुल बैरिस्टर साहब की बात से मैं इत्तफाक करता हूं। देखिए, बैनुल अक्वामी मुआहदों की पासदारी किसी भी रियासत पर फर्ज होता है। इस वक्त ट्रंप साहब पर जो सबसे ज्यादा तनकीद है वो यही है कि वो पिछली हुकूमत के किए गए वादों को निभाने में लैतुलाल से काम ले रहे हैं, और ये किसी भी रियासत के लिए बड़ा ज़रूरी है कि सियासी हुकूमत जो भी आए, वो हमारे केस में तो मुंतखब या गैर मुंतखब, बाहर सारी मुंतखब होती हैं, वो पिछली हुकूमत के किए हुए रियासत की के बिहाफ पे किए हुए वादों की उनको पासदारी करनी पड़ेगी। ये जो पूरा रेंटल पावर का चक्कर है ये भी इससे जुड़ा हुआ है, एनर्जी की पूरी, चूंकि एनर्जी में बेनतहा पैसा है, इंफ्रास्ट्रक्चर में पैसा है, एनर्जी में पैसा है, बड़े बड़े एज और बैंकिंग में पैसा है, फाइनेंशियल मार्केट्स में पैसा है, यही है ना मॉडर्न जो इस वक्त दुनिया की सूरत हाल है। तो उसमें आपको ये नजर आएगा कि हमारे यहाँ जो रेंटल पावर का पूरा एक मसला बना, जो बेनजीर भुट्टो से लेके और राजा परवेज अशरफ तक पीपल्स पार्टी के खिलाफ एक महाज खोल के रखा, मौजूदा हुकूमत भी उसमें शामिल है, मौजूदा यानी हुकुमरान जमात शामिल है, उसका नतीजा आप ये देख लें कि पिछले 2 बरस पहले तक 12-12 घंटे आपके शहरों में और 16-16 घंटे आपके देहातों में बिजली नहीं थी, और अब आपने इंतहाई महंगी बिजली, महंगे वसाइल के जरिए से आप बिजली पैदा करके लोगों को किसी हद तक कारके में भी आप कारके जो है ना, जो टर्किश कंपनी है, आप टर्किश क्योंकि इस वक्त की जो मौजूदा तुर्की जो वहाँ हुक्मरान है, तुर्क हुक्मरान, उनसे आपके बड़ी, इस वक्त के हुक्मरानों की हमारे बड़ी नस्बत है, बहुत कुर्बत है, तो शायद कारके से कुछ मसला हल हो जाए, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ देना पड़ेगा। एक आखिरी बात, आप अभी एक चीज भूल रही हैं, पाकिस्तान ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन, उसमें भी आपको कुछ ना कुछ अरसे के बाद वो भी मुतालबा करेंगे कि आप जो है जो वादा आपने किया उससे फिर गए। तो ये वादे वफा जो हम नहीं कर पा रहे हैं, जरा मैं ये हमारे अंदरूनी इंतशार का मसला है। वफाकी वजीर पेट्रोलियम शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने जॉइन किया, अस्सलाम वालेकुम शाहिद खाकान अब्बासी साहब।
जी बहुत सलाम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। शाहिद खाकान अब्बासी साहब, ये एक के बाद एक केस पाकिस्तान में बड़ी अहमियत के हामिल केस हैं। रेकॉर्ड को आप ले, कारके को आप ले लीजिए, और अभी ये ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन के हवाले से भी जो है हारिस खलीक साहब बात कर रहे थे, पाकिस्तान को हर जाने भरने पड़ रहे हैं, हम अपना केस सही तरीके से डिफेंड नहीं कर पा रहे हैं, क्या वजूहत क्या देखते हैं? और मेरे एक पैनलिस्ट मसरूर शाह साहब कह रहे थे जो टीमें हम रवाना करते हैं, जो लॉयर्स हायर करते हैं, जो जो डिफेंस हमारा प्रेजेंट करते हैं, वो इस काबिल ही नहीं होते कि पाकिस्तान अपना केस ठीक तरीके से आलमी मसालती अदालतों में लड़ पाए। देखिए दो बातें जरूर याद रखें जी, ये केस एक दिन में नहीं बनते, ये अशरों पर मुहीत है कि जब जो उसकी कॉजेज होती हैं, ये केस आज की नहीं है, ये बहुत पहले से चल। दूसरी बात ये है कि जो टीम भी आप लॉयर्स की हायर करते हैं वो एविडेंस पर ही आपका केस लड़ती है, जब आपका एविडेंस कमजोर हो उनके हाथ भी बंदे होते हैं, तो जब भी ऐसा केस होता है एक पार्टी जीतती है और एक पार्टी हारती है, ठीक है। ये जो भी केसेस चल रही हैं ये वो केसेस हैं, आप रिकॉर्डिंग का देख लें, पार्टी का देख लें, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने सुओ मोटो इन मामलात को लिया और इन पर फैसला कर दिया, तो ये उसमें शायद नहीं देखा गया कि ज्यूरिसडिक्शंस क्या हैं। अब जब वो ही केस कॉन्ट्रेक्चुअल जो रिक्वायरमेंट थी उनके तहत आर्बिट्रेशन में भी, तो जो सुप्रीम कोर्ट में एविडेंस दिया गया है, जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसले किए वही हमारे खिलाफ वहां इस्तेमाल हुए, बिल्कुल, और जो पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट में जो चीजें दी गई हो वो फाइनलिटी कर लेती है, तो ये मुश्किल आर्बिट्रेशन के अंदर है। तो इससे सबक ये है कि जो इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन के इश्यू हैं उनको वहीं पर जाने देना चाहिए, जुरिसडिक्शन देखकर ये फैसले करने चाहिए, ठीक है। तो शाहिद खाकान अब्बासी साहब, एक तो ये बात हो गई कि जब जैसे जुडिशरी आ गई बीच में या दीगर रियासती इदारे आ गए, लेकिन अगर हम पाकिस्तान के आलमी मुआहिदों को देखें तो सर, अब इवन अगर रेकोटेक को भी देखते हैं तो मेरी रिसर्च ये कहती है कि कोई वेटिंग नहीं की गई, जब बलोचिस्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी ने ये मुआहिदा सामने वो लेकर गए तो लीगल और फाइनेंस डिवीजन से कोई वेटिंग नहीं कराई गई है, गवर्नमेंट ऑफ बलोचिस्तान अपने डिस्क्रिशनरी पावर्स में ये इख्तियार ही नहीं रखती थी कि वो आगे बढ़ के ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट जो है किसी फॉरन फर्म के साथ जो है वो साइन करे, इसके अलावा अननेसेसरी रिलैक्सेशन जो है वो दी गई, तो मुझे ये बताइए जब हम मुआहिदे का आगाज करते हैं उस वक्त भी आपको क्या लगता है कि वो तमाम तर कानूनी तकाजे पाकिस्तान पूरे करता है कि बाद में जब कोई मसला उठे तो एटलीस्ट हम उस वक्त अपना केस बेहतर प्रेजेंट कर पाएं? देखें वो पूरे करनी चाहिए, वो उसका जिम्मेवारी आपकी है, अगर आपने अपने रिक्वायरमेंट पूरी नहीं की, इंटरनेशनल मुआहिदे कर दिए तो वो मुआहिदे बाइंडिंग रहते हैं, उनके असर में कमी नहीं होती, अगर जी ये मायदा कैंसिल हो डालते इन्विटेशन तस्लीम नहीं करता, यही हमारी कैफियत है सर। तो हमें की जरूरत है, सबसे पहले ये देखना है कि जो भी हम मायदे करते हैं क्या उनकी हमें जरूरत है, अगर हमने एक फैसला किया कि हमने एक माइनिंग करनी है, एक कंपनी को दावत दी, उनसे काम करवाया, हमें उनसे काम फिर करवाना चाहिए, बिल्कुल, हमें जब वो काम कर लें उनके अगर वर्दी करेंगे आप किसी भी मायदे की खराब भुगतने पड़ते हैं। शाहिद खाकान अब्बासी साहब, कुछ खबरें ये भी आ रही हैं कि चाइना का बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है वहां पर, और कुछ इस वजह से भी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है शायद उसने अपना केस सही तरीके से प्लीड नहीं किया, बिकॉज़ दिस इज व्हाट वी वांट की हुकूमत आई थी तो ये उस वक्त इसको टीटीसी के साथ एक तरह से एक अग्रीमेंट में जा सकते थे, दोबारा तय करके दोबारा अप्लाई भी किया था टीसीसी ने गवर्नमेंट जी। शाहिद खाकान साहब देखें ये जो रिकॉर्डिंग का जो मामला है जी, ये सुप्रीम कोर्ट ने नल एंड वॉइड करार दे दिया और इसकी इससे फाइनलिटी अचीव कर ली, उसके बाद अगर टीसीसी वापस भी आना चाहे तो वो हुकूमत पाकिस्तान के अख्तियार में नहीं था कि वो सुप्रीम कोर्ट डिसीजन को वायलेट ले, लेकिन वो एक आर्बिट्रेशन के मामला थे, आर्बिट्रेशन अभी भी चल रही है, अभी भी कॉन्ट्रैक्ट के बाद चलेंगे, लेकिन बुनियादी बात यह है कि आपको मुहतात रहना चाहिए कि जब आप कॉन्ट्रैक्ट करें तो उनको इंप्लीमेंट भी करना पड़ेगा, वरना जो मामलात इन मॉडरेशन पैदा हुए हैं कॉन्ट्रैक्चुअल हैं वो आपको फेस करने पड़ेंगे। और कारके के हवाले से भी मैं लेना चाहूंगी सर, एक और केस हम आलमी अदालत में हारने जा रहे हैं, कारके के हवाले से क्या अभी तक उसको चूंकि फैसला नहीं आया तो क्या उसके ऊपर कोई पाकिस्तान बेहतर तरीके से कोई, अगर आप उस हवाले से कोई इन्फॉर्मेशन दे सके कैसा जा रहा है हमारा केस, क्या मुमकिन नतीजा सामने आ सकता है?
देखें कार्के का बिल्कुल यही कैफियत है जो मैंने इस मामले की बताई है। ठीक है, अब इशू ये है मैं अगर एक डॉलर में भी सेटल कर लूं तो मैं किस फॉरम से सेटल करूंगा जबकि सुप्रीम कोर्ट की वकीय मौजूद है कि ये एब लिखो नल एंड वॉइड है। तो मैं एक डॉलर में भी सेटल करूं तो सड़ियां लग जाएंगी कि जनाब आपने सुप्रीम कोर्ट की डिसीजन को वायलेट कर लिया। तो ये बड़ी मुश्किल कैफियत मामला में पैदा हुई हुई। ठीक है शाहिद साहब, आखिरी सवाल का जवाब दे दीजिए, रेकोडेक का क्या मुस्तकबिल है पाकिस्तान में? देखिए रेकोडेक को आपने डेवलप करना है, वो एक क्वांटिफाइड एसेट है, स्टडी से ये साबित हो चुका है कि यहाँ पर इस किस्म का कॉपर है और इस तादाद में। अब आपको माइनिंग लीज देने की जरूरत नहीं है, आप एक कॉन्ट्रैक्टर लाए जो उसको माइन करे, उसको आप पैसे दें या उस माइन में से हिस्सा दें, ये मामला आगे चलेगा। ये पाकिस्तान का असासा है, बलोचिस्तान का असासा है, क्योंकि अब ये बलोचिस्तान गवर्नमेंट भी मैनेज करेगी और इससे बहुत फायदा होगा। ठीक है शायद खाना भाई साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। अब गवर्नमेंट ने अपनी मजबूरियां जो है वो बता दी और वो बात में उनकी भी है महसूस सर। मैं बताता हूँ, देखिए बात ये बे तो बात बिल्कुल ठीक है कि जिस तरह वो सो कॉल्ड जुडिशियल एक्टिविज्म हुआ था, खासतौर पर इफ्तिखार चौधरी के अंडर जो कोर्ट थी, ऐसे ऐसे मामलों में भी उन्होंने इंट्रूजन किया जो आइनी तौर पर सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं था। ठीक है, गवर्नेंस एक चीज़ होती है और आईन और कानून की इंटरप्रिटेशन दूसरी चीज़ होती है, और जिस तरह ऐसे मामलों में अगर वो वर्डिक्ट दे देते हैं तो फिर तो पाकिस्तान की बाकी अदालतों को फारिग कर दें, क्योंकि वो कोर्ट ऑफ फर्स्ट इंस्टेंस भी है और कोर्ट ऑफ लास्ट अपील भी है, उसके बाद तो फिर से फलम या कोई अपील फाइल होती है। अच्छा एक प्रॉब्लम ये जरूर आता है, आप जितने भी इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन इस तरह के इशूज आप देखते हैं या बाकी मुल्कों के आप देखें, नाइजीरिया से ऐसे काफ़ी केसेस आते हैं और जगहों से, अब देखिए वो पहला सवाल आपसे ये पूछते हैं इंटरनेशनल आर्बिट्रेटर्स अगर जहां आप करप्शन अलेज कर रहे हैं कि भाई चले ठीक है करप्शन हुई, अगर ये कॉन्ट्रैक्ट गलत दिया गया तो आपने अपने मुल्क में करप्ट मिनिस्टर्स और सेक्रेटरीज को सजा दी, उनको ट्राई किया तो वो जजमेंट किधर है? जब आप वहां पे साइलेंट हो जाते हैं कि जी हमने अपने तो किसी अफसर को जिसने ये कॉन्ट्रैक्ट दिया, जिसने वेट किया, जिसने अप्रूवल दी, ना चीफ मिनिस्टर को ना मिनिस्टर को, आपने कोई एक्शन नहीं लिया, तो फिर आपके पास क्या लीगल जवाब रह जाता है कि उस कंपनी की तरफ उंगली उठाएं कि इन्होंने करप्शन किया? और यही वजह है आरिफ सलीक साहब कि हमें हरजाना भरना पड़ेगा, और हरजाना भरने के हवाले से जो हमने क्लेम किया था कि जी हमें ना भरने दिया जाए वो हम जो है वो नहीं कर पा रहे। हासिल बजिंजो साहब ने भी हमें ज्वाइन किया, उनको हम जरा शामिल करते। अस्सलाम वालेकुम सर। जी सर बहुत शुक्रिया अपना वक्त देने के लिए। हासिल बजंजो साहब, रेकोडेक केस, पाकिस्तान आर्मी मसालती अदालत के अंदर अपना केस हार चुका है सर, क्या कहेंगे आप इस हवाले से? शायद का कहना बाजी साहब हमारे साथ मौजूद थे, उन्होंने तो सारा मलबा जो है, और कुछ हद तक वो सही भी कह रहे हैं कि उस वक्त की जो जुडिशियल एक्टिविज्म हुई इफ्तिखार चौधरी साहब के जमाने में उस पर डाल दिया, लेकिन सर मेरे पैनलिस्ट ये भी कह रहे हैं कि पाकिस्तान में जहां जहां कोताही और गलती हुई हमने क्या किया, हमने किसको सजा दी, हमने तयन किया कि क्या कॉन्ट्रैक्ट ठीक किया गया, नहीं ठीक किया गया, हमारे अफसरान ने भी नहीं की, जब हमने कुछ नहीं किया तो अब हम बैन कंपनीज की तरफ कैसे उंगली उठा सकते हैं? लेकिन इसमें भी जब हम लोग गए आलमी अदालत में, आलमी अदालत में जाने के बाद इसके दो तीन स्टेज थे। पहला स्टेज यह था कि दे हैव रजिस्टर्ड अवर केस, उन्होंने एक्सेप्ट किया और इस पर बातचीत हुई। तीसरी सेकंड स्टेज ये था कि जहां उन्होंने अब वो जितनी डीसीसी है या पारक गोल्ड है, ये तमाम कंपनीज ने डिसाइड किया है कि अब हम काम नहीं करेंगे यहाँ। तीसरी बात जो अब आने वाली है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, कि वो कह रहे हैं कि हमारे कितने पैसे होंगे, क्योंकि अब अभी तक उन पैसों का कोई तयन नहीं किया गया है। दुरुस्त। अब जब आगे जाके बातचीत होगी तो वो अपने अमाउंट कहेंगे कि हमारा ये अमाउंट होगा, जिसको बलूचिस्तान यकीनन अपोज करेगा, फिर उस पर नेगोशिएशन होंगे। तो वो स्टेज अभी तक बाकी है और वो स्टेज जब तक मुकम्मल नहीं होता है रिकॉर्डिंग का मसला इसी तरह चलता रहेगा। लेकिन क्या इस दौरान एक्सप्लोरेशन शुरू हो सकती है किसी और कंपनी के साथ? जी अगर देखिए इस वक्त ये है कि जब तक आप उनके साथ ये नेगोशिएशन मुकम्मल नहीं कर सकते, आप इसको किसी दूसरे कंपनी को नहीं दे सकते, मगर ये अब डिपेंड करता है आप पे कि आप कितना जल्दी उस नेगोशिएशन को कंप्लीट करते हैं, मगर मेरे ख्याल में जो प्रोसेस है इट विल टेक वन ईयर। इसमें मालिक साहब ये भी मैं क्लैरिटी देता जाऊं कि ये गालिबन, बल्कि आप हमें करेक्ट कर दें, ये जो टीसीसी गई थी हुकूमत बलूचिस्तान के खिलाफ,
कि उन्होंने का ये ख्याल था कि आपने अनलॉफुली माइनिंग लीज कैंसिल की है, और अब वो ये जो हट जाने की बात कर रहे हैं, इसमें जो इंटरनेशनल क्राइटेरिया है एक्सिट का वो ये होगा कि अगर ये कॉन्ट्रैक्ट इलीगली टर्मिनेट ना किया जाता तो वो कितना प्रॉफिट बनाते, वो क्या अर्निंग करते, उस हिसाब से थोड़ा सा प्लीज मुझे सुन ले, यहाँ पे इस तरह नहीं है। हेलो जी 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 सर, देखिए इस तरह नहीं है कि इस इलीगलिटी का कोई प्रॉब्लम नहीं है, इस वक्त तो कोई पेनल्टी का प्रॉब्लम नहीं है। उनका कहना यह है कि हमने यहाँ पे एक्सप्लोरेशन की है, बाकायदा एक्सप्लोरेशन हुई है, और वो एक्सप्लोरेशन इस अमाउंट की है, मतलब वो कहेंगे कि इतने मिलियन की, तो फिर आप उसको कंटेस्ट करेंगे कि जी आपने अंडरग्राउंड इतने का काम नहीं किया है, आपने इतने का काम किया है, इसमें कोई पेनल्टी या टर्मिनेशन भी हुई है, टर्मिनेशन भी हुई है मालिक साहब, इसमें टर्मिनेशन भी हुई है कॉन्ट्रैक्ट सर, इसमें बिल्कुल नहीं हुई है ना, तो फिर वो किस लिए गए अगर टर्मिनेट नहीं हुआ तो? आप बलूचिस्तान गवर्नमेंट आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट की फिर क्या बात जी, आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट की क्या बातें चल रही है एग्जैक्टली? अभी देखिए अल्टीमेटली आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट ही होगा। हमने पहले बात की थी जब डॉक्टर मालिक चीफ मिनिस्टर थे, तो हमने ये ऑफर की थी कि इसको आउट ऑफ द कोर्ट सेटल किया जाए, और अभी जब मामला फाइनल होगा आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट की जाएगी। वो इसलिए जितनी अमाउंट उसने खर्च की है काम पे एक्सप्लोरेशन पे, वो अमाउंट बलूचिस्तान के पास नहीं है। अल्टीमेटली आप इसको इंटरनेशनली पेड करेंगे, ठीक है, वही ये पैसे देंगे। और लेकिन लेकिन मीर हासिल भजंजो साहब, हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान आलमी मसालती अदालत के अंदर ये केस हार चुका है? ये तो हुआ, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। क्योंकि पहली बात ये, एक मिनट जी जी, पहली बात ये कि एग्रीमेंट पहले दिन से ही गलत हुआ है। थैंक यू फॉर एडमिटिंग दैट, दिस इज एग्जैक्टली व्हाट वी वर टॉकिंग अबाउट। बहुत बहुत शुक्रिया मीर हासिल भजंजो साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपने ऑब्वियसली। लेकिन बात वही मेरी आ जाती है कि अगर ये सारा अमाउंट देखे, लायबिलिटी तभी देनी पड़ती है ना जब आप गिल्टी हैं। अगर आप गिल्टी नहीं है तो आप लायबिलिटी, अब वो बिल्कुल अमाउंट जिस तरह भी मैं प्रोग्राम से पहले आपको कह रहा था कि केस के मेरिट्स पर फैसला हो चुका है, केस हम हार चुके हैं, हाँ अब क्वांटम ऑफ डैमेज क्या होगा, कितने वो कितने पैसे होंगे, वो 350 मिलियन है। लेकिन असल सवाल आज सलीक साहब, वो जो बात आपने शुरू की थी और आपने तीन तकनीकी और फिर आपने कहा जुडिशरी और दीगर आपने पॉलिटिकल और सियासी आपने बात की, ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पाकिस्तान के अंदर अगर इसी सूरत हाल का शिकार रहती है, हम तो सीपेक की बात करें, हम तो गेम चेंजर खत्ते के हवाले से बात कर रहे हैं, अगर एक इन्वेस्टर खत्म कर दी, ठीक है, लेकिन अगर इन्वेस्टर्स का एतमाद, सर आप समझ रहे हैं इन केसेस को हारने के बाद क्या एतमाद रहेगा इन्वेस्टर्स का? एतमाद का जो मसला है ना पाकिस्तान में, बड़ा बहुत ही तकलीफ दे है। पाकिस्तान में जो अवामी राय है एक, वो ये है कि एक पाक पवित्र यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर को वजीर आजम होना चाहिए, लेकिन हम रहते एक सरमायादाराना निज़ाम में, और सरमायादाराना निज़ाम जो है उसमें जो एक्यूमुलेशन ऑफ वेल्थ है वो कोई साफ सुथरे तरीके से दुनिया में कहीं नहीं होती, तो हमें हम एक इस गोमगो की कैफियत में रहते हैं। कैपिटलिज्म में, मॉडर्न इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में यही किकबैक्स होते हैं, यही कटबैक्स होते हैं, इसी तरह से कमीशन्स होते हैं। हमारे यहाँ सारे जो है अहम बड़े सनतकार बिजनेसमैन वो उसी तरह से बिजनेस करते हैं जैसे बाकी दुनिया में होता है, लेकिन यहाँ चूंकि उसके सियासी मफादात और उनकी सियासी वाबस्तगियाँ मुख्तलिफ होती हैं, तो वो एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए वो यही सिलसिला पाकिस्तान में जारी रहता है। चीन के सिलसिले में अर्ज यह है कि चीन जो है उसके लिए आपने जाब्ते ही सब खत्म कर दिए हैं। आप जरा FBR को भी चेक कर लेंगे, उनके जो जाब्ते थे बाकी इन्वेस्टर्स के लिए क्या हैं और चीन की इन्वेस्टमेंट कंपनीज के लिए क्या हैं, जो हुकूमत पाकिस्तान की जो मुख्तलिफ रेगुलेशन के तरीके हैं मुख्तलिफ महकमों के और मुख्तलिफ वजारतों के, उसमें चीन को सब में छूट है। तो चीन से जो पैसा आ रहा है या चीन से जो पैसा तो अगर नहीं भी आ रहा तो जो भी इन्वेस्टमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर की शक्ल में आ रहा है वो जारी रहेगा, और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के जो दीगर यूरोपीय कंपनियों के साथ या गैर चीनी कंपनियों के साथ जो मसाइल हैं, तुर्की के साथ हो या ईरान के साथ हो या दीगर और ममालिक यूरोपियन पर्टिकुलरली या नॉर्थ अमेरिकन कंपनीज के साथ, उसमें चीन का एक बड़ा मफाद है।
और चीनी कंपनियों का मैं ये कहूंगा। तो आपको क्या लग रहा है पाकिस्तान कॉलोनी बनता जा रहा है चीन की? मतलब इतने बड़े इन्वेस्टमेंट भी तो दे रहे हैं ना सर, गेम चेंजर सीपैक खत्ते के लिए। वो तो जरा एक नहीं, लोग तो बातें कर रहे हैं कि दूसरी ईस्ट इंडिया कंपनी जो है, मैं नहीं समझता दूसरी ईस्ट इंडिया कंपनी। तो फिर नेगेटिव क्यों, अगर हम छूट दे रहे हैं और बेनिफिट जा रहा है, हमें अपने मफादात का बहरहाल तायुन पहले कर लेना चाहिए, उसके बाद उनकी हिफाजत भी कर लें। मफादात का तायुन करना और उसकी हिफाजत करना उस वक्त मुमकिन होता है जब आपकी जो कौमी मफादात जिन्हें कहा जाता है, जो कि बुनियादी तौर पर आपके मुश्तरका मुआशी मफादात होते हैं, उसके अलावा कुछ कोई भी चीज मुश्तरका कौमी मफाद नहीं होती। जो मुश्तरका मुआशी मफादात हैं, तो चीन को जो हम फायदे दे रहे हैं, क्या हम अपने मुश्तरका कौमी मफादात और मुआशी मफादात के ऊपर कॉम्प्रोमाइज करके दे रहे हैं? मेरा ख्याल है कि हम उसके बारे में उतना गौर फिक्र कर नहीं रहे जितना करना, और बाद में यही हाल होगा। ईस्ट इंडिया कंपनी ऐसा नहीं, मैं नहीं समझता कि ईस्ट इंडिया कंपनी वाली सूरत हाल है, ये ज्यादती होगी, ये एक सनसनी खेज सी बात है। लेकिन यह है कि उनका असर रसूख अगर सिर्फ उनकी टर्म्स पर यहाँ बढ़ेगा तो उसमें 1 करोड़ चीनियों को रोजगार मिलेगा और 10 लाख पाकिस्तानियों को। मैं इस पॉइंट को जरूर बाय करूंगी। बहुत बहुत शुक्रिया हारिस खलीक साहब, आपको जरा जल्दी भी इसलिए हम आपको इजाजत देते हैं। नाजवा दीगर पैनलिस्ट मेरे साथ मौजूद रहेंगे, इसी मौजूद के हवाले से गुफ्तगू जारी रखेंगे, साथ ही रहिएगा। नाज़रीन आपको खुश आमदीद कहते हैं। बैरिस्टर मसरूर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। बैरिस्टर साहब, ये क्या वजह आप देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जब भी कोई बड़ा केस हम लेते हैं, रेकॉर्डिंग का मामला, आप देखें बलोचों की किस्मत बेसिकली बदल सकता है, एक तो वो पोलिटिसाइज होता है, लेकिन इसके ऊपर अदलिया के किरदार के हवाले से मैं ज़रूर रोशनी डालना चाहूँगी, क्योंकि चाहे हम ये RPP रेंटल पावर प्लांट्स जो है इसका केस ले लें, कारगिल का केस ले लें, या हम जो है ये रेकॉर्डिंग का केस ले लें, इसमें जो बुनियादी चेहरा नज़र आता है पीछे, वो अनफॉर्चुनेटली इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब का। उस वक्त तो बड़े हर दिल अजीज शख्सियत थे, हर बात पे वो सूम उठो लेते थे, लेकिन बाद में हमने देखा कि वो तो कुछ और ही निकले किसी और भेस के अंदर। तो ये आप क्या समझते हैं कि जो एक तो पॉलिटिकल राइवलरीज, पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी एक तरफ, लेकिन स्पेसिफिकली टॉकिंग अबाउट जुडिशियल एक्टिविज्म, अब गवर्नमेंट के स्पोक्स पर्सन बिल्कुल हाथ उनके बंधे हुए हैं इस वक्त, वो कहते हैं कि नन वॉइड करार दे चुकी आला अदलिया पाकिस्तान के, हम कुछ नहीं कर सकते। इससे पहले आप कह रहे थे कि जी किसको सजा दी किसको नहीं सजा दी, ये सारी बातें पीछे रह जाती हैं जब एक केस पाकिस्तान में उसके ऊपर आला अदलिया कुछ और फैसला सादर कर देती है। तो उनकी बिल्कुल सही थी, और इफ्तिखार चौधरी को खैर मैं तो उन कुछ वकीलों में था जो पहले दिन से ये कहते थे कि ये जो जिस तरह की डगर पर चल पड़े हैं ये अल्टीमेटली मुल्क के इंस्टीट्यूशन को नुकसान देगा, क्योंकि अगर सुप्रीम कोर्ट को सुओ मोटो लेना पड़ रहा है इसका मतलब है नीचे तमाम जुडिशियल हायरार्की वो फेल हो चुकी है। ठीक है, अगर कॉन्ट्रैक्ट और अगर नहीं भी हुए तो एटलीस्ट आप इंप्रेशन यही दे रहे हैं, आप इंप्रेशन दे रहे हैं। अच्छा, उसमें होता है कि अगर कॉन्ट्रैक्ट है, दो पार्टीज के बीच में डिस्प्यूट है, अब हुकूमत बलोचिस्तान कॉन्ट्रैक्ट की कैंसिलेशन के लिए जा सकती थी, सिविल सूट्स आखिर सिविल अदालतें भी हैं, वहाँ एविडेंस रिकॉर्ड होती, और वो फिर अगर वो बाद में आर्बिट्रेशन में भी जाते हैं तो वो आपके पास बड़ा इफेक्टिव केस होता। ठीक है ना, क्योंकि वहाँ पे डिमॉन्स्ट्रेबल करप्शन, अब करप्शन हम बार बार जी में बड़ा एक फर्क होना चाहिए, क्योंकि हमारी जो आवाम है आपके देने से आप ये नहीं कह सकते वो ये समझेंगे करप्शन बताएं तो सही कि क्या उसी तरह जिस तरह पीपल्स पार्टी नवाज शरीफ पे इल्जाम लगा रही है, नवाज शरीफ इमरान खान पे, वो करप्शन की मैं बात नहीं कर रहा हूँ। अगर आप इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन ट्रिब्यूनल में जा रहे हैं उधर फिर डिमॉन्स्ट्रेबल करप्शन के वो करप्शन जो नजर आए, वैसे आपको लगता है कि रेकॉर्डिंग के मामले में जो है वो डिमॉन्स्ट्रेबल करप्शन, हमने उधर कोई काम ही नहीं किया ना, एक समरी हियरिंग होती है, इफ्तिखार चौधरी साहब सारा मामला खत्म कर देते हैं और वो एविडेंस आपके तो किसी काम के एडमिसिबल ही नहीं है, तो कोई मौका नहीं मिला कि क्रॉस एग्जामिन हो सके, जो इंटरनेशनल नॉर्म्स हैं जस्टिस के वही पूरे नहीं। ठीक है, अरशद अब्बासी साहब ने मुझे ज्वाइन किया टेलीफोन लाइन के ऊपर, मानाज एनर्जी एक्सपर्ट हैं। अरशद अब्बासी साहब बहुत बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। अरशद अब्बासी साहब, रेकॉर्डिंग का मामला और ये जो कारके का मामला है, इस पर मैं आपकी राय लेना चाहूंगी सर। बसियत एनर्जी एक्सपर्ट और अदरवाइज भी बड़े बड़े मुआहदे जब पाकिस्तान करता है आप उसमें शामिल भी होते हैं सर, कोई मुस्तकबिल देख रहे हैं आपके पाकिस्तान में, बलोचिस्तान में रिकॉर्डिंग की बात कर ले, कारके की बात कर ले, या दीगर बैन अवी मनसूबों की बात कर ले, पाकिस्तान के केसेस हारता जा रहा है सर आर्मी मसालती इदारों के अंदर, क्या मुस्तकबिल है इन मुआहदों के हवाले से पाकिस्तान का? बहुत शुक्रिया मारूफ। बात यह है कि मैंने दो मुआहदे देखे, दो केस देखे, एक तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन है हमारा बंगलियार का, दूसरा मैंने देखा है किशन गंगा का इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में, और तीसरा भी है जब ये बारा हबको वर्सेस गवर्नमेंट पाकिस्तान था, ये 98 का है। एक बात तो जो सच्ची बात है कि हमारी जो लॉयल कम्युनिटी है वो पाकिस्तान में ही लगता है चैंपियन है, बड़े बड़े एक्सप्लेनेशन भी देंगे, माजर से अगर आप एफेट जाएंगे कचहरी में तो फुटबॉल ग्राउंड भी चला जाएगा और हर बंदा को काट
काला कोट पहन के इसकी प्रैक्टिस के लिए बाहर आ जाएगा और जो जो भी है इंटरनेशनल कोर्ट्स में इनकी जरा अगर ट्रांसक्रिप्ट लें और जब इनकी हेयरिंग होती है और हेयरिंग में जो इनके रिस्पांस आता है वो रिस्पांस अगर एक में ओरियन जहाज का एक एरोप्लेन का केस था जो कि पहली पिटीशन में ही हम फारिग हो गए थे तो आपको पता लगेगा कि हमारी इंटरनेशनल स्टैंडिंग इस लॉ में कितनी है। सीधी बात मेरी तो गिला ये है रितो डेक क्या बस है तो आप देखिए जो पाकिस्तान के बड़े बड़े चैंपियन है यानी हर टीवी चैनल्स पे यहाँ पे आते हैं और उनके फीस मेरे ख्याल में जो मैंने सुनने में आया है कि 400 मिलियन उन्होंने ली है और अगर यही रिजल्ट देना तो फिर पाकिस्तान को वहां जाने की जरूरत क्या है। देखिए किशनगंगा में हमने तकरीबन 400 पाउंड पर मिनट केस दिए पर आवर दिए 400 इसी तरह बगलार में दिए तकरीबन $600 पर मिनट और केस की हेयरिंग देखें वहां इनके रिस्पांस देखें वहां इनके जवाब देखें। आपको बताऊं कि बगलार में हमारे के हमारे वकील अटॉर्नी जनरल वही थे जो के भी नवाज शरीफ के लायर है मखदूम अली साहब इसी तरह ये किशनगंगा में कमाल मजीदुल्ला साहब थे टीम लीडर थे जरा इनकी परफॉर्मेंस वहां पे देखिएगा उनके डिसीजन देखें उनके ट्रांसक्रिप्ट में इनके आर्गुमेंट देखें इनके रिस्पॉन्स देखते हैं तो लगता है ऐसे कि एक प्लेयर ट्रिप है और हमारी जो ग्रिप है वो कहाँ जब बात करते हैं कि पाकिस्तान का फाउंडर मोहम्मद अली जिन्ना थे किस तरह पूरे पाकिस्तान का केस अपना पाकिस्तान का केस पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी में पेश किया किस तरह पाकिस्तान को ठीक कह रहे हैं बिल्कुल जी अर्शद साहब वक्त मेरे पास कम है बहुत शुक्रिया आपका बहुत शुक्रिया अपना मौका देने के लिए बैसे साहब बिल्कुल मेरे पास ओरियंस देखें वो तो पाकिस्तान एक इंटरनेशनल लॉ के स्टूडेंट के हिस्से से मैं भी रहता हूं वो पाकिस्तान को जाना ही नहीं चाहिए था इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में सिर्फ जब तक दो कंट्रीज कंफर्म नहीं करते ज्यूरिसडिक्शन तब तक नहीं लेकिन पाकिस्तान अगर प्रोफेशनल्स के साथ देखिए लॉ एक बहुत बड़ी वास्ट फील्ड है आप क्रिमिनल लेकिन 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 बैरिस्टर साहब हुकूमत कहती है कि जी जब कुछ केस में हो गए नहीं तो जो भी किसी को भी भेजते उसने क्या केस लड़ा लेकिन दूसरा मेरे तमाम जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये कहते हैं कि हमारी टीम ही ठीक नहीं होती जब हम इन आलमी मसालती अदालतों के अंदर अपना केस प्रेजेंट करने के लिए भेजते हैं तो ऐसे लोगों को भेजा जाता है जिनको कुछ पता नहीं होता जिनका कोई ताल्लुक नहीं होता और बैरिस्टर साहब ने भी बताया कि जो नाम आपके सामने लिए इन केसेस में जिनको आगे किया गया केस लड़ने के लिए बाहर कैब प्रोग्राम देखने के लिए बहुत शुक्रिया मसूद साहब आपका शुक्रिया दीगर मेहमानों ने जिन्होंने मुझे ज्वाइन किया बहुत शुक्रिया इंशाल्लाह नाज़रीन आपसे कल मुलाकात होगी अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी नासिर अल्लाह हाफिज़।